दोस्तों आज के कुछ मजेदार फैक्ट नंबर 1। दुनिया का सबसे तेज चलने वाला सांप ब्लैक माम्बा है, जिसकी स्पीड 17 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा होती है। फैक्ट नंबर 2। टूटी टर्न एक ऐसा पक्षी है जो लगातार 4 से 5 दिन तक उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 3। मनुष्य की एक आंख का वजन 7.5 ग्राम होता है। अगर दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फैक्ट नंबर 4। ट्विटर के लोगों में आप जिस पक्षी को देखते हैं उसका नाम दोस्तों लेरी है। फैक्ट नंबर 5। क्या आप जानते हैं दोस्तों कि पिन का पूरा नाम पर्सनल आइडेंटिटी नंबर होता है।